तो गाइस आज मैंने अपने पैरेट को नहला दिया, मगर कैसे? तो आपको चाहिए होगा एक स्प्रे बॉटल एंड कुछ भी चाहिए होगा स्प्रे जैसा। आप ऐसा ना नहलाएं अपने पैरेट को, इससे कुछ भी हो सकता है गाइस। तो ऐसे आपको ले लेना है कि स्प्रे बॉटल एंड हल्का हल्का सा पानी जो है डाल देना। उसके बाद सूखे कपड़े से पोंछ लेना है गाइस हल्का सा। कुछ ऐसा होने के बाद इसको धूप में रख देना है 2-3 मिनट के लिए गाइस, क्योंकि यही सही तरीका है गाइस। ऐसे ही रखें एंड वीडियो को लाइक भी करें गाइस।